दोस्तों टाटा नेक्सन में जब भी गाड़ी का ऑन करते हैं तो रेडियो जो है वो ऑन हो जाता है और आपको एक हिसिंग नॉइज़ आता है बहुत ज़ोर से, कुछ इस तरह से। ओके। तो जब भी आप गाड़ी के अंदर में एंट्री लेते हैं थोड़ा परेशानी या फील करते हैं, तो अगर आप चाहते हैं कि गाड़ी एंट्री होते ही ये साउंड ना रहे तो आपको एक ही प्रोसेस है वो करना है, वो ये है कि यहाँ पे जो आपको पावर बटन एक मिल जाता है यहाँ पे, इसको आपको बंद कर देना है बस। अब मैं चाबी यहाँ से निकालता हूँ गाड़ी से। ओके, फिर से मैं यहाँ पे डालता हूँ, ये देखिए। तो यहाँ पे कोई भी हिसिंग नॉइज़ रेडियो या जो भी मल्टीमीडिया किसी का भी नॉइज़ नहीं आएगा। आप अपने हिसाब से आप इंफोटेंट सिस्टम को ऑन कर सकते हैं और जो ये प्रॉब्लम है इसको सॉल्व कर सकते हैं।